ये आमिर दीवाना जी की जो अपकमिंग एल्बम है, जैसा कि हम जानते हैं पहले भी काफ़ी सारी एल्बम निकाल चुके हैं ये। तो अभी इनकी जो अपकमिंग एल्बम है सनम तेरे लिए, उसमें 2 सॉन्ग्स मैं अपनी आवाज़ दूंगा मैं। 2 सॉन्ग्स जो कि एक दीवाना तेरे बिन और एक आओ ना, ये 2 सॉन्ग्स हैं जिसमें मैं अपनी आवाज़ दूंगा। और इनको अपनी एल्बम के लिए शुभकामनाएं देना चाहूँगा एंड ऑल द बेस्ट फॉर दी एल्बम। एजुकेशन में जुड़े हैं आप लंबे समय से, अब संगीत की दुनिया में पहला कदम रखने जा रहे हैं। देखिए, वो मेरा प्रोफेशन है और ये मेरा पैशन है, जी। तो दोनों ही चीज़ ज़रूरी हैं। एक कीड़ा भी ज़रूरी होता है, जी। तो वो कीड़ा जब तक बाहर ना निकले तब तक अंदर काटता रहता है। तो इसी कीड़े को निकालने के लिए इसमें एल्बम में आवाज़ मैं अपनी दे रहा हूँ, और मुझे आशा है, उम्मीद है कि सभी को ये आवाज़ पसंद आएगी और एल्बम भी काफ़ी पसंद आएगी। यह सनम तेरे लिए एल्बम की। हाँ, इसके म्यूज़िक डायरेक्टर हैं राहुल भाई, जो काफ़ी अच्छा म्यूज़िक दे रहे हैं। काफ़ी दिनों से इस पे काम चल रहा है म्यूज़िक के ऊपर। और हमारे पीयूष अग्रवाल जी, जो कि काफ़ी अच्छे सिंगर हैं और इसमें अपनी आवाज़ दे रहे हैं। और हमारी एल्बम के डीओपी रहेंगे सुनील राज और भोला भोला। और हमारे क्रो प्रोड्यूसर हैं ठाकुर साहब, जो हमारे साथ में हैं। और काफ़ी मज़ा आने वाला है इस एल्बम में, और ट्रू लव स्टोरी रहेगी। और देखते हैं आगे क्या होता है। इस एल्बम में 3 गाने हैं। कैसे रहेंगे गाने, क्या उम्मीद है? रोमांटिक सॉन्ग है और आशा है कि इसका सभी लोगों को काफ़ी पसंद आने वाले हैं। सर, ये एल्बम बन रही है आमिर दीवाना के बैनर तले, और गाने काफ़ी अच्छे हैं इसके। मैंने जब पहली बार इसकी कंपोजिशन सुनी तो लगा कि एक इसमें अच्छा काम किया जा सकता है, और उसी हिसाब से हमने म्यूज़िक बनाया है इसका। कुछ रोमांटिक गाने भी हैं, कुछ सैड गाने भी हैं, कुछ रोमांटिक गाने भी हैं, कुछ सैड भी हैं। तो बस अब काम कर रहे हैं, अब देखिए पसंद आएगा लोगों को तो अच्छा होगा।